वीडियो ऑन है। नहीं उड़ाना भैया। बोलो भारत माता की। देखो भैया, हेलो। देखो भैया, हेलो, ऐसा है, अभी पकड़ के बैठो। पानी जितना भी आए डरना नहीं है, ठीक है। अभी तो स्टार्टिंग है, मैं ऐसा बता रहा हूँ कि पानी आएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं नहीं, ये तो मैं फेंक रहा हूँ स्टार्टिंग में, क्योंकि अभी मैं आपको लेके जा रहा हूँ। तो हम हर बार चक्कर में जाते तो व्यास ऋषि को प्रणाम करते हैं कि हम सही पहुँचने चाहिए, इसलिए ऐसा नहीं कि मैं आपको उड़ा रहा हूँ, ठीक है। चिल्लाता रहो, साउंड वीडियो है। डरो मत, यार वीडियो है। आप ऐसे डर रहे, घर जाके इस वीडियो को देखेंगे, लोग बोलेंगे ऐसे डर रहे थे। टोपी उल्टी है। पकड़ के बैठो भैया, पकड़ के। भैया हेलो, जितना भी पानी आया अपनी सीट से खड़े नहीं होना है। इस तरह से जोर से खड़े हो जाओ, कुछ नहीं हो, रिलैक्स हो जाओ, सब हाथ छोड़ दो। हाँ छोड़ दो सब, बोलो जल्दी। भारत माता की जय। भारत माता की संतराम। संतरा नहीं, संतराम। भाई अभी शांत पानी इधर, सभी आप रिलैक्स होकर बैठो, हाथ छोड़ दो, कुछ नहीं होता। सभी को आराम से हाथों को मालिश करो, ठंडा लग रहा है, ठीक है। जहाँ पर मैं कहूँ पकड़ने को वहीं पकड़ना है, ठीक है। ये नदी कौन सा? इस रिवर का नाम है ब्यास। ये रोहतांग से आ रही है, जो पूरा रोहतांग में बर्फ पिघल रही ना, वो पानी बन के आ रहा है। भैया आपका जैकेट लूज है, पीछे वाले। हाँ ये जो ब्लैक रहते हैं, आगे को खींचो, सभी अपना अपना सभी खींच लो। मैडम उल्टा हेलमेट सीधा कर लो। तैरने का बात नहीं भाई, 25-30 फीट है। ये जो रुका शांत पानी है ना, इधर 25 से 30 फीट रहता है। जो लहरें रहती है वहाँ पर 15 से 20 फीट 10 फीट देख के रहता है। कैसे आगे जा रहे हैं, पीछे में बस 1-2 और आएगा, खत्म है रास्ता, लास्ट है। अभी रात होगी, हम भी ये पैक कर रहे हैं, अभी ये लास्ट चक्कर है, इसके बाद हमारे भी राफ्टिंग क्लोज। अभी आपको बस में कम से कम 1.5-2 घंटे लगेंगे। छोड़ दो हाथ भैया, रिलैक्स हो जाओ अभी। हाँ यार भैया, मोबाइल किसने बोला लाने को, ये खराब हो जाएगा आपका मोबाइल। चलो भैया पकड़ के बैठो, पकड़ के। चलो भैया पकड़ लो, लहरें करा।
ऐसा आपका हेलो उधर बोलो मैडम को, मैडम आपका हेलमेट लूज है, निकाल के इधर रख दो। हेलमेट बच्चे भी निकाल के इधर रख दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, निकाल दो। रिस्क का बात नहीं है भैया, कुछ नहीं होता है, तो ऐसे ही फॉर्मेलिटी, ऐसे भी लूज है वो। हाँ मैडम निकाल के रखना, इधर रख दो। रिलैक्स हो जाओ भाई, हाथ छोड़ दो, खड़े हो जाओ। हाँ चलाओ साउंड। लुंगी डांस, लुंगी डांस, लुंगी डांस। मैडम आप हेलमेट निकाल दो। नहीं नहीं निकाल दो यार, कुछ नहीं होता भैया, ऐसा इतना डर क्यों रहा है। इधर रख दो, इधर रख दो भैया। सही आ जाओ, उसको लूज करो थोड़ा। वो ब्रेक फेल होगा। इसमें गियर नहीं होता कि ब्रेक लगे। पीछे करो, नीचे को। हाँ ऐसे, अब टाइट करना, अभी पकड़ के बैठना। भैया हेलो, आप एक साइड हो जाओ, नीचे हो जाओ थोड़ा। डरना मना है, डर के आगे जीत है। वो भगवान का नाम जाप रहे हैं। अभी तो बहुत है। पकड़ के बैठना।
और कहीं से नहीं जाएंगे। छोड़ सकते हैं आप, रिलैक्स हो जाओ, पीछे पीछे हो जाओ भैया, आराम से बैठो। छोड़ दो, सभी रिलैक्स हो जाओ, खड़े हो ना, खड़े हो जाओ भैया, हाथ छोड़ दो, सभी आराम से बैठो, खड़े हो जाओ, खड़े हो ना। साउंड करो, साउंड जैसा। जिंदाबाद। आगे करा, साइड हो, साइड करा के दिना, आगे करा दिना, साइड। भैया आप आगे वाले नीचे नीचे हो जाना। हाँ ऐसे साउंड करते रहना। हाँ जी, मेरी कितनी होती है?
ज़्यादा सीजन नहीं है, अगले महीने से चलेगा, मई से, मई जून रहता है। पर अभी तो मतलब इतना ज़्यादा टूरिस्ट नहीं है, आज दूसरा चक्कर है अभी ज़्यादा। अभी 1 तारीख से जब स्कूलों में छुट्टियाँ पड़ेगी नीचे तभी आएंगे, अभी तो नहीं है। ये साल बर्फ जल्दी पिघल गई ज़्यादा इस बार पिघला नहीं, रोहतांग बंद है। नहीं हुआ अभी 5 दिन बोल रहे हैं, अभी न्यूज़ में चला था। रोहतांग में नहीं जा पाएंगे आप, रोहतांग जहाँ तक बर्फ रहेगी वहाँ तक जाएंगे आप। बर्फ देखना नहीं, बर्फ एक साथ खेल भी सकते हैं हम, इतना ज़्यादा है। तो चालू है उधर, तो बर्फ नहीं गिरती ना, धर्मशाला में गिरती है, पर वो आगे बहुत आगे रहती है। पकड़ देखो भैया, पकड़ो झाड़ियों को, खाती नहीं है। ये वीडियो के लिए कर रहा हूँ मैं। हाँ ये पहले बोलना था ना। हाँ यो जो ग्रीन सा शर्ट दिख रहा है ना, ब्लू बोल्ट, उधर जाना। भैया पीछे पीछे बैठो दोनों बच्चे, ऐसे मत बैठो, ऊपर बैठो, इसके ऊपर बैठो, खुल के बैठो, ठंडा लग रहा है ना। पहली बार बैठे हैं ना, हाँ जी। देखो अब ये वीडियो है ना, इसको घर में जाके इतनी गर्मी में आपने इस वीडियो को देखना, तो इधर का वाइब्रेशन याद आएगा, बोलेंगे यार ठंडा है। हाँ हाँ यूट्यूब पे डाल देना, याद करेंगे इस ठंड को। घर में LED में लगा के देखना घर में। पसीना हो जाते हैं।